बल्कि एक खोखला जा असी उजर चुकी फिरने हैं। हर मुसलमान बड़ा होए छोटा होए एक खोखला जब उधर साटे कोड़े तो मेरे लगता है जल्ला दे हाँ सी पकड़े गए थे सी ये उधर तो ही पकड़े जाना है। ओ उधर किए जदों भी डेनमार्क फ्रांस या किसी भी मुल्क अंदर गुस्ताखाना खाके या कोई भी जिदा कम हुंदा है ते सी अपने मुल्क बह के कहने हैं असी की कर सकने हैं असी तो उसे जा ही नहीं सकते ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੀ ਬੰਦਿਸ਼ ਹੈ ਨਾ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਈਏ ਤੇ ਜੇ ਨਿਬੜ ਲੈਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੁਸਤਾਖਾਨਾ ਖਾ ਕੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਧੌਣਾ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਰੀਏ ਕੀ ਅਸੀਂ ਜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਉਜ਼ਰ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਜਦੋਂ ਉਹ ਗੁਸਤਾਖਾਨਾ ਖਾ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਣ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਗੁਸਤਾਖਾਨਾ ਖਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਹੁਰਮਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਰਦੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਉਹ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾੜ ਸਕਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਉਹ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਡੀਆਂ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਖੋਖਲਾ ਦਾਵਾ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕੌਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੜਨ ਕੌਣ ਦਿੰਦਾ ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਬਣਾ ਕੇ ਤੇ ਨੈੱਟ ਤੇ ਚਾੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨੈੱਟ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਬੈਠੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਨੈੱਟ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤੇ ਨੈੱਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਾਲੀਆ ਰਿਪੋਰਟ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਭ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੈੱਟ ਕਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਸਭ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੰਦੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਔਰ ਗੰਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਕਾ इनको देखना और इनकी सर्च पाकिस्तानी करते हैं और नेट दे जरिए गुस्ताखियां कर दे रहे और नेट दे जरिए साडा दिल साड़ दे रहे और नेट दे जरिए साडे अकाबिर दी गुस्ताखियां कर दे रहे और नेट दे जरिए साडे मुकद्दसात नु नुकसान पहुंचा दे रहे ते असी उसे नेट दे जरिए इस्लाम दा मजाक आप ही उड़ाने आ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਆਪਣੇ ਆਪ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੋ ਅਗਰ ਇਸੇ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਇਸੇ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਕੋ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ ਉਹ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਉਹ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਮਰੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਸਾਰੇ ਉਹ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਜਿੰਨਾ ਸੋਹਣੇ ਦਾਦਨ ਦਾਦਤਾ ਵੀ ਤੇ ਕਰਵਾਇਆ ਵੀ ਉਹ ਕੌਣ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਅਦਬ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਦਬ ਕਿਵੇਂ ਸਿਖਾਇਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਤਵੱਜੂ ਕਰ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਛ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਸਮੇਂ ਸੰਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ عطا ਫਰਮਾਏ ਮੇਰੇ ਘਰ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਨਾਮ ਆਏ ਦਰੂਦ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਅਦਬ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜਬ ਜ਼ਬਾਂ ਪਰ ਮੁਹੰਮਦ ਕਾ ਨਾਮ ਆ ਗਿਆ ਆਸਮਾਂ ਸੇ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਆ ਗਿਆ
जब जबा पर मोहम्मद का नाम आ गया आसमां से दरूद सलाम आ गया होठ खोले तो रहमत बरसने लगी होठ खोले तो रहमत बरसने लगी जब वो बोले तो रब का कुरान आ गया फरमाया इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا فرمایا میرے محبوب پیغمبر اسی تانو مبشر بنایا نذیر بنایا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ تاکہ تواڈے ایمان لے کے آن لوگ اللہ تے اللہ دے رسول تے ایمان لے کے آن اگے کیا کیا ان جملیاں تے غور کرنا ہے وَتُعَزِّرُوهُ فرمایا امام دارو عزت کرو کیدی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی وَتُوَقِّرُوهُ توقیر کرو کیدی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی وَتُسَبِّحُوهُ تسبیح بیان کرو کیدی पिछले दो जुमलियां दा तालुक नबी पाक दे नाल है कह लो तीन बारी हू हू आया ज़मीर गई मेरे पैगंबर वल वतुअक्किरुहु ज़मीर गई मेरे पैगंबर वल वतुसब्बिहुहु ज़मीर गई अल्लाह ताला वल यानी पहले दो जुमलिया के अंदर अल्लाह ने मेरे पैगंबर की तौकीर दा मेरे नबी की इज्जत दा हुक्म दिंदा है ते एंड वाले जुमले के अंदर अल्लाह ने अपनी तस्बीह का हुक्म दिता है फैसला कर दिया रब कमली वाले दादर सिखां दिया दसना चाहते ने रब ने नबी पाक की इज्जत का हुक्म पहले दिता है अपनी तस्बीह का हुक्म बाद अंदर दिता है पहले मेरे पैगंबर की इज्जत सिख फिर तेरिया तस्बीहां कबूल करांगा पहले मेरे पैगंबर दा अदब सिख फिर तेरिया तस्बीहां कबूल करांगा पहले मेरे पैगंबर दा अदब कर फिर तेरिया नमाज़ां कबूल करांगा पहले मेरे कमली वाले दा अदब करवा फिर तेरिया इबादतां कबूल करांगा सोनिया गल सीधी सीधी है गल साफ साफ है तजराब सौखा तरसा ते सिरे दी घंट सोनिया जिड़ा तेरा अदब नहीं करदा मैं रब दियां नमाज़ां कबूल नहीं करदा मैं ओदियां इबादतां कबूल नहीं करदा सोनिया गल मुका दित्ती है जिड़ा तेरा कुछ नहीं लगदा ओ साडा भी कुछ नहीं लगदा अल्लाह जिड़ा तेरा कुछ नहीं लगता बोलो साडा भी कुछ ने रब अदब सिखा रहे ने निस्बत मुस्तफा भी बड़ी चीज है निस्बत मुस्तफा भी बड़ी चीज है जिसकी निस्बत नहीं उसकी बख्शिश नहीं खुद अल्लाह ने नबी को
ये फरमा दिया जो तुम्हारा नहीं वो हमारा नहीं। अल्लाह को अकबर। सुनो सुनो गल, दीवाने मुक्कियां ने कमली वाले ने जो दीवाने जिंदा सन, जो परवाने जिंदा सन, किसी की जरूरत सी कमली वाले दे बारे बोल जाए उस उसकी जबान खिंच लिया करते सन। उस जमाने की हिक ते चढ़ के कमली वाले अदब दस गए, असी वेले मुसलमान रह गए, असी खोखरे मुसलमान रह गए। तुम्हारा ख्याल दामने मुस्तफा पे कैसे छोड़ दूँ, इतना कमजोर ईमान हमारा। सही बुखारी चलता है नबी पाक दे ना एक सहाबी सन के बुढ़े सन, चिट्टी दाढ़ी सिर दे वाल चिट्टे सही फुल उमर बुढ़ा सारा, नाम है हजरत सबात बिन लैस रजी अल्लाह तआला। काफरा ना शरारत सोची इनू पुछने आ भी तू वड्डा है कि नबी पाक वड्डे, ज़ाहरे बुढ़ा बंदा है दी उम्र ज्यादा है ते कहगा नबी मैं वड्डा मत, जो इना कहगा ते सी कह गयो हो ते वड्डा वेखो अदब करन वाला इने अपने आप नु वड्डा आखिया। ओए काफर अज तो नहीं लगे, काफर बड़े पुराने लगे ने गुस्ताखियां करने, लेकिन उदो दीवाने जिंदा सन, उदो परवाने जिंदा सन, काफरां दा मुंह तोड़न वाले जिंदा सन। अल्लाह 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 तवज्जो करना खतरा ते जी वकार कार कर दे जान दरा। सैयद नादरत सबहान फिलैस रजी अल्लाह तआला नो जा रहे ने मक्के दे काफर को आ गए, आगे कहने सबहान इक गल दा जवाब देनो, फरमाया पूछो केड़ी गल है, अच्छा ए गल दस तू वड्डा है या नबी पाक वड्डे ने, तू वड्डा है या अल्लाह दे पैगंबर वड्डे ने। हाय हाय सुनना जरा तवज्जो करना, दीवाने मुख कहने कमली वाले ने, परवाने मुख कहने कमली वाले ने, आका दा नाम लैके जेबां गरम करन वाले जिंदा रह गए, नातां पढ़ के तिजोरी जंभण वाले जिंदा रह गए। वेच दिता मेरे नबी दा दीन लोकां वेच दिता, मौलवियां खिताबतां वेच दित्तियां, मौलवियां तकरीरां वेच दित्तियां, मेरे नबी दा दीन विक गया कायनात दे लोगों। होर लोग सन जिहड़े कमली वाले दा नाम जप लिया करदे सन, सबात दस ना तू वड्डा ऐ कि कमली वाले वड्डे ने, ते हजरत सबात जवाब उत्तर फरमांदे ने, फरमाया ओ गल सुनो पैदा ते मैं पहले होया वा पर वड्डे फिर भी नबी पाक ने, पैदा ते मैं पहले होया वा पर वड्डे फिर भी नबी पाक ने। फोहे तल्लाजी काफर, काफरां दी बोल दी बंद करके रख दित्ती नबी पाक ते दीवाने ने, दीवाने मुख कहने कमली वाले ने, परवाने मुख कहने कमली वाले ने। सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला हिजरत दी रात दा मौका है, हिजरत दे सफर दा मौका है, हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं जा रहा हां मदीने दे करीब पहुंचे हां, ते जदों मदीने दे लोग इस्तकबाल करन आए ना, ते मेरी दाढ़ी दे वाल सफेद ज्यादा ने, अल्लाह दे नबी दी दाढ़ी तो सफेद वाल मुबारक कम ने, ते लोग पहले मेरे वल आते ने, सलाम लेते ने, हाल चाल पुछते ने, फिर अल्लाह दे पैगंबर वल जाते ने, फरमाते ने मैनू चंगा नहीं लगा वासी
صدیق تیرے ادب تو صدکے جاواں وا صدیق تیرے تران تو صدکے جاواں اسی کا داد بچکی پھرنے آں اسی تے دی حساب جی پھرنے آں کملی والے دیاں اسی تے دین وچ پھرنے آں کملی والے دا مکھ گانے تے باندے میرے نبی دے صدقے دا تو ساڈے ورگے کھوکرے مسلمان رہ گئے نے جڑے گستاخانہ گلاں سن کے بھی کان بلیٹ کے پھرنے آں اللہ کو اے دیکھو جی طالب کی لائف تے تب سکھایا ہے کملی والے دا ہر بندہ ہوتا ہے میرے صدیق نال سلام رہندا ہے حضرت جی سے دیکھ فرماتے نے میں کچھ چنگا نہیں لگا لیکن میں سوچ رہا ہوں میں کیڑا کام کراں پتہ لگ جائے خود साया कर दिता है ताले साया हो गया है नाले पता लग गया है सिद्दीक नौकरे कमली वाला बादशाह ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਆ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਸਲਾਮ ਆ ਕੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਵੱਲ ਜਾਏ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਅਦਬ ਕੀਤਾ ਵੀ ਅਦਬ ਕਰਵਾਇਆ ਆਇਆ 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 ਅਦਬ ਕੀਤਾ ਵੀ ਅਦਬ ਸਿਖਾਇਆ ਵੀ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾੜੀ ਦੇ ਸਟਾਈਲ ਬਣਾਉਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਟਿਕਟੌਕ ਤੇ ਨੰਗੇ ਸਿਰ ਖਦੀਸ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹੋਰ ਲੋਕ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਹਦੀਸ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਏ ਖੋਖਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੇਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ अल्लाह ला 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 तवज्जो करना खदरा ते सी वकार कार करते जान दराओ मैं गल्ला रह गईया ने करन वालिया छड़ के अल्लाह दी कसम लोग छड़ गए नबी पाक दा साथ छड़ गए मैं दो चार साल पहले दी बात शायद तकरीबन भी सुनाई होए रमजान दे महीने दे अंदर मैं गुजरिया सा रमजान दे महीने च बंदा ना अमरूद खा रिया ते मैं अल्लाह दी कसम ओदे कोल जा के आख्या मैं यार नबी पाक ने फरमाया जिस बंदे कोल उजर ही कोई ना होए बगैर शरी उजर तो जेड़ा बंदा रोजा छड़े ओदे ते लानत फरमाई नबी पाक ने अल्लाह दी कसम मेनू कहदा मैं लानती चंगा अल्लाह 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 तवज्जो होर लोग सन अज हदीसां दा मजाक उड़ाया जांदा है ओ परवाने सन जिहड़े कईआं मीलां दा सफर इक हदीस दी खातर करिया करदे सन नबी पाक दा इक सहाबी है सिर्फ इक हदीस दी खातर इक महीने दा सफर कीता एक महीने का सफर करके गया किस वास्ते सिर्फ मेरे पैगंबर दी हदीस सुनन वास्ते अल्लाह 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 तवज्जो करना खदरा तेजी वकार कार कर दे जान दराओ मैं जरा बातों का जिक्र पिया करना दरा मोहब्बत नाल प्यार नाल सुनते चले जाना सही बुखारी में चाहता मैं बुखारी च बाहर नहीं जा रहा सही बुखारी में चाहता है नबी पाक ने सलातो सलाम दे एक सहाबी ने जिन्ना दा नाम हजरत खताब बिन अर्द रजी अल्लाह तआला नु है लोहारा दा काम करदे ने लोहे दा काम करदे ने ते जिस मालिक दे कोल काम करदे ने ओ काफर ना ते जदों इना कलमा पढ़िया ने छुट्टी करा दित्ती फरमाया जा चला जा तेनां अपने कोल काम नहीं रखना काम छड़ के आ गए बच्चियां दी रोजी रोटी छड़ के मेरा खबाब आ गया है बच्चियां दी रोटी ओदी कीमती नहीं जिंदा कमली वाले दा साथ कीमती है नौकरी ओदी कीमती नहीं जिंदा कमली वाले दा साथ कीमती है पैसे तिरते दिनार ओदे कीमती नहीं जिंदा कमली वाले दा साथ कीमती है अज सानू को जर्मनी दा वीजा दे दे ते सी अपने नाम तो मुसलमान नु तैयार आ असि कहनिया की खट लिया मुसलमान बन के ला जो मेरे नाम तो मुसलमान दा पैकेज मैं जान नु तैयार आ ओ होर लोग सण जिना कमली वाले दा अदब करके दिखाया आ के वापस बस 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 फरमांदे ने मेरी मजदूरी कईआं सालां दी ओदे कोल खड़ी सी ते मैं लैण गया मैं जाके आख्या लिया मेरी मजदूरी कढ़ ना हाय
मैनू कहिंदा मैं तेनू मंजूरी तेरी मजदूरी भी देवांगा नाल डबल देवांगा कमली वाले दा इनकार कर दे अल्लाह दे नबी दा इनकार मन्नी जा कि शक मन्नी जा मैं तेनू रोकदा बस एक वारी मेरे सामने इनकार कर मैं तेनू डबल देवांगा डबल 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 हाय हाय तवज्जो करना खदरा तेजी बुखारी शरीफ अंदर आंदा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे एक सहाबी दा वाकया जरा सुनना तवज्जो दे नाल गौर नाल गिनतियां तख्तियां ते नोट करके लै जाओ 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 मक्के दे चौक अंदर संगला विच बन के लियांदा क्या है नबी पाक दे दीवाने ते परवाने नूं इंज चौक अंदर लिया के खड़ा कर दिता गया है ते लोकां नूं बुलाया गया है मजमा लग गया है मजमा लग गया है बंदे इकट्ठे हो गए ने ते हत्थां विच छुरियां फड़ियां ने हत्थां विच टोके ते तलवारां ते खंजर फड़े ने कहिंदे ने आ जिहड़ा बंदा सामने खड़ा है ना इस जिंदा जैसी हाथ ला देने ने जिंदा दा नक कट देना है जिंदा दे कान कट देने ने इस जिंदा दे सिज सन दे टुकड़े टुकड़े कर देने ने ना अल्लाह अकबर दा नाम खुबैब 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 रजी अल्लाह तआला हो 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 ने खुबैब कोई आखरी तमन्ना होवे ते दस ना तेरी तमन्ना पूरी कर दी जाए फरमाया तमन्ना ए बे दो रखत नमाज पढ़ लैण दियो मैं चाहना वा मैं अल्लाह दे हुजूर दा रखत नमाज पढ़ के फिर दुनिया तो जावा नमाज दा टाइम दे दित्ता गया हजरत खुबैब दो रखत नमाज पढ़दे ने बुखारी च लिखिया जे बुखारी पढ़िया करो और टिकटॉक छड्डो बुखारी पढ़िया करो और फेसबुक नूं लाओ बुखारी पढ़िया करो छोटे दुनिया के रौले बुखारी फड़िया करो बुखारी च बड़ा कुछ लगता जे जो असि बुखारी छड़ दी अपनी बीवी को तर जा अपने बच्चिया को तर जा पतीने की आजाद फिजावा के अंदर फैसला पादिया नहीं होता सुना क्या खुबैब के बच्चे नहीं सर क्या खुबैब के सीने के दिल नहीं सर क्या खुबैब की बीवी नहीं सर क्या खुबैब को जीन का हक नहीं सी क्या खुबैब के सीने में जीन की रमक तो दमक नहीं सी सब कुछ मौजूद सी लेकिन ना पार दिता कमली वाले तो सब कुछ मार दिता खुबैब निका जा कम कर दे निका जा कम कर दे फरमाया बोलो की कम में अखेत ना कह दे जिथे मैं खड़ा ना इस
ਜਮਾਤ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਜਾਵਣ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਬਤਾਏ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਬਸ ਤੂੰ ਜ਼ਬਾਨ ਚੁੱਕ ਕੇ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਸੁਣੋ ਹੋ ਗਈਆਂ ਫਰਮਾਇਆ ਤਮਾਸ਼ਾ ਸਮਝਿਆ ਜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਸਮਝਿਆ ਜੇ ਸਾਡੀ ਯਾਰੀ ਦਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਸਮਝਿਆ ਜੇ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਉਹ ਸੁਣੋ ਮੁੱਕੇ ਦੇ ਪੱਗ ਮੁਖਤੋ मेरे खुबैब नो किसे ने कान बढ़ दिता किसे ने नाक बढ़ दिता मेरे खुबैब दा ते दुनिया तो जाते जाते की फरमाते ने दूसरा मुकाम सुनी अल्लाह दे कुरान दा फरमाया खालिक कायनात ने अपनी पाक किताब कुरान पास उतार हुजरात है अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने इन्नल लजीना युनातूनका मिम्बराइल हुजुराती अक्सरहुम ला याकिलून आयशा दे बिस्तर से बैठे हो अपने घर दे अंदर गुजरे दे विच बैठे हो ते कई बंदे पार खलो के तुहानू आवाज़ा मार दे ने या रसूल अल्लाह जब हम
हक सारू गुमना या के दून फरमाया अक्सर इन्हां विचों अकलो पैदल ने कुरान नहीं पढ़िया जब असी बुलाने असी कहने खबरदार जे तुहाडे विचों कोई आवाज उची करे सही हुल बुखारी में आता है जब कुरान पाक की आयत आई ना नबी पाक दा एक साथी है हजरत साबत बिन कैस रजी अल्लाह अन्हु उन्हां दी आवाज वैसे ही उची कई बंदे जिहड़े हौली भी बोलन ते बुलारा उच्चा होया उन्हां दी आवाज वैसे ही बुलंद सी फरमांदे ने जब कुरान पाक की आयत नाज़िल हो गई नमाज़ा घरे पढ़ी जांदे ने रोई जांदे ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि ने पूछा यार मेरा दीवाना किथे पता करो सुनिया मैं पता करना वा गवांडी गया कुरान नी तू पढ़िया कुरान कहिंदा ना तरफाऊ सुवाता कुम अपनी
वादा कमली वाले दियां वादा तो जिया न करो। मैं किधर जावा मेरी आवाज बुलाम दे, मैं किड़े पासे जावा मैं बड़ा परेशान हाँ। रोई जाता है ते जबान चुक ही जाता, आना मिन्ना हल नारे, आना मिन्ना हल नारे, आना मिन्ना हल नारे। नबी पाक कुल दीवाना ते नाब परवाना, वदा गवांदी नसिया नसिया या सुनिया। तुहाडा यार ते रोई जाता सुबहाई जाता है, ते बड़ा रोंदा पिया ते कहिंदा मैं ते जहन्नम विच हो गया मां। ते नबी पाक फरमांदे ने चलो आओ दीवाने दे कोल चलते हां, आओ यार दे कोल कोई इंज दा कम कर लै यार आपे चल के आ जावे, कोई इंज दा कम कर लै यार तुवे ते चल के आ जावे। हजरत अल्लामा इकबाल फरमा मेरे खुदी को कर बुलंदी तनों के हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। जिन्ना कुछ कीता है ना उन्ना ते खुबियां ते दीवाने चल के आ जाते ने ते यार आ जाते ने। मेरे नबी दरवाजे ते पहुंचे दरवाजा खटखटाया ते नाल मेरे नबी ने केडा सोहना जुमला बोलया है, जिस जुमले ने जनाब साफ दहान पार के रख दिता है। मेरी आका फरमाते ने साफ दफूगा खोल ते नाले मैं ना नबी कह रिया माई ना कमी ना हले जन्नत तू जन्नत दा चौधरी है। मेरे नबी तो ऊंचा बोलन दे मेरे नबी तो ऊंचा बोल पिया। मैं किताब अंदर पढ़िया है जो पुराने पाक की आयत नाज़िल हुई है ना ला तरफउ सुआब दा कुन ते हजरत उमर ने डर के ने नबी पाक के सामने कद डाउली करदे ने। अल्लाह दे नबी नु बार बार पूछना पैंदा उमर की कहंदा पिया है, सोनिया डर लगदा है किते तुहाडे तों आवाज उच्ची ना हो जाए। ते मैं सीर से फारूक आदम ने किताब अंदर पढ़िया है इस आयत ने नाज़िल बेअदबियां ना हो जान, किते तुहाडियां गुस्ताखियां ना हो जान। यारो नादम कीता भी है ते अदब करवाया भी है, नादम दस दिता दुनिया वालिआं नूं कि कमली वाले नादम की है। असीं कांदा अदब कीता है, असीं कांदा कमली वाले दा इतराम कीता है। खाके बन के साडा तालुक नाम ते दूना रह गई, मेरे नबी दीआं गुस्ताखियां हो गईआं। असीं फिर भी अपनीआं मौज मस्तीआं दे अंदर, असीं फिर भी अपने जनाब लै लो नहार दे अंदर, असीं फिर भी नबी पाक दीआं हदीसां दी मुखालफत दे अंदर। कोई नहीं मनदा, कोई नहीं मनदा, मेरे नबी दा दीन यतीम हो गया है, मेरे नबी दीआं हदीसां यतीम हो गईआं ने। बादा इस्लाम ओ गरीबा बस यहूद ओ गरीबा वतूबा ले लो गुराबा, फरना तीर मारिया तो शुरू है अपने मारिया तीर रह जाना है। अज माड़े पाड़े रह गए ने, अज मैं 18 साल से जवान दे कोल नबी पाक दीआं हदीसां लैके जाना वा। यार दाड़ी रख लै कमली वाले ने आख्या है, ओ कहंदा चल मौल भी आदि सा चुक के लै जा अपने घर, मेरे कोल कोई नहीं दाड़ी रखी जांदी। अज मैं अपने दामन दे अंदर कमली वाले दीआं हदीसां पा के वड्डे वड्डे ताजरां दे बुबियां ते जा के कहना वा, ओए ताजरो सूद छड्ड दिओ। अगो कहंदे ने चल मौल भी आ चुक के हदीसां करे लै जा, असीं नहीं सूद छड्ड सकदे। ओ मैं कर दीआं गल्लां तुहानूं करां, अज मैं परदे वालीआं हदीसां चुक के मावां बहनां दे कोल जांदा वा। मेरियो बहनो मेरियो मां परदा करिया कर, अगो जवाब आंदा चल मौल भी आ चुक हदीसां लै जा, साडे कोल परदा नहीं कीता जांदा। हाय मेरे नबी दा दीन यतीम हो गया है। आए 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 हाय हाय
मदीने च गल मशहूर हो गई कि नबी पाक सलाम ने अपनी तमाम बीबिया नूं तलाक दे दी। इस पहले दी गल होर सुनो, नबी पाक सलाम दे घर विच इक बीवी सी, मेरी तुहाडी मां, उहनां दा नाम सैयदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह उम्मे हबीबा हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह तआला अन्हो की बहन है, हजरत सरदार अबू सुफयान रजी अल्लाह तआला अन्हो की बेटी है। सरदार अबू सुफयान कलमा नहीं पढ़िया ते आया मदीने ते दिल कीता चलो धी नूं मिल चले। सरदार अबू सुफयान चलते चलते मदीने के अंदर अपनी बेटी के दरवाजे ते पहुंचे, दरवाजा खटखटाया ते धी ने बुआ खोल दिता। सरदार अबू सुफयान अपनी बेटी के घर दाखिल होया ते जदो जनाब बैठन लगा ते आख्या पुत्र खलो जा। हजरत सय्यदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाहु तआला ने फरमांदियां ने भाई एकदम रुक जाओ, ठहर जाओ ना, खलो गए रुक गए ते जनाब सय्यदा उम्मे हबीबा ने पिछया बिस्तरा चुक दिता है, विछाया बिस्तरा उठा दिता है। सरदार अबू सुफयान कहता है उम्मे हबीबा इत्थे ते घरां दे विच बाप आ जावे ते धीआं नवीआं धुर कढ के विछा देंदियां ने, अज तू मेरे किड्डी वड्डी चाह पई कर लईए के विछिया बिस्तरा चुक दिता है। ते सय्यदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाहु तआला मरदा कर दियां ने बाबा बिस्तरा तां चुकिया है, बिस्तरा मेरी जान मोहम्मद है, बिस्तरा मेरे प्यारे बाबू मोहम्मद है, मेरा नबी भी पाक है, बिस्तरा भी पाक है, तुसी काफर हो मेरे नबी दे बिस्तरे से नहीं बह सकदे। ओना नबी पाक दे बिस्तरे दा भी अदब सिखाया, ओना अम्मी वाले दीआं गल्लां दा भी अदब सिखाया। लोकां नूं मदीने विच गल मशहूर हो गई है, गल की है कि नबी पाक ने अपनियां बीवियां नूं तलाकां दे दित्तियां ने। मतलब है खामत अपनी बीवी से कह दे माँ के लिए अल्लाह की कसम तेरे करीब नहीं आऊंगा, मैं एक माँ के लिए तेरे घर में दाखिल नहीं होगा, इसको इला बोलते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इला फरमाया, इला किया कर दो, वजह की नहीं होती छोड़ दो। सारिया बेगमात नबी पाक दिया बीवियां इकट्ठिया होके आईया, अर्ज कर दिया ने या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सानू कोई तुसी सोने दे जेवरात लै दियो, सानू मकान अच्छे अच्छे बना दियो और जनाब साडे वास्ते थोड़ा बहुता इंज दा समान मुहैया करो। नबी पाक फरमांदे ने मुहम्मद दे घर विच दुनिया दा तस्करा कित्थों आ गया, ਤੁਹਾਡੀ ਜੁਰਤ ਕਿਵੇਂ ਪਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ? ਇੱਕ ਮਾਹ ਕੇ ਲਈ ਤਾਂ ਤੁਮ ਸਭ ਸੇ ਇਲਾਹ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਗਾ। नबी पाक सलातो सलाम एक बाना खाना चुबारा ओदे अंदर तशरीफ लै गए, ओदे च अल्लाह दे पैगंबर निकलदे ने मस्जिद नबी वे जांदे ने ते वापस ओदे चले जांदे ने, ओथे ही आप नूं खाना दिता जांदा है। अल्लाह दे मदीने दी गल मशहूर हो गई है कि नबी पाक ने अपनियां बीवियां नूं तलाकां दे दित्तियां ने। सय्यदना हज़रत उमर रज़ी अल्लाह गल सुनिया ते गल सुनिया जे सुनिया जे गल सुनिया ते गल सुनिया जे अज शादी कमाल कर देते तो वापसी जे सवारी मेरे नबी दी सवारी तो अगे लगन लगी जे ते आपने अपने बेटे नूं तोनूं फरमाया अपना अपनी सवारी पीछे कर लै, तेरी सवारी कमली वाले तो अगे नहीं चढ़नी चाहिए, जे तेरी सवारी अगे वध गई मैं भुल जावांगा कि तू मेरा बेटा है, मैं गुस्ताख समझांगा, तेरी जुरत किवे
ਤੇ ਪਈਏ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਸਵਾਰੀ ਅੱਗੇ ਕਰਨ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਤਲਾਕਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਵੀ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਆਇਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਬਾਲਾ ਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦਰਬਾਨ ਬਣ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਖੜੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਮਰਦ ਕੀਤੀ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣ ਦੇ ਦੋ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਈ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਦਾਖਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬਿਲਾਲ ਜਾਨੋ ਕੰਬਲੀ ਵਾਲੇ ਕੋਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਕੇ ਆ ਨਾ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਲਾਮ ਨੌਕਰ ਬਿਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਨੌਕਰ ਤੇ ਗੁਲਾਮ ਉਮਰ ਆਇਆ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਅੰਦਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵਾਪਸ ਆਏ ਨੇ ਉਮਰ ਜੀ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਖੜਾ ਰਿਹਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਬਿਲਾਲ ਜੀ ਕੰਬਲੀ ਵਾਲੇ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰੋ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨੌਕਰ ਤੇ ਖਾਦਮ ਤੁਹਾਡਾ ਚਾਕਰ ਉਮਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅੱਗੇ ਖਲੋਤਾ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੀ ਤੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਨਬੀਆ ਸੋਹਣਿਆ ਨਬੀਆ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਜੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਰਨ ਆਇਆ ਵਾਂ ਮੈਨੂੰ ਅਬੇ ਦਾਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੈਂ ਤੇ ਪੁੱਛਣ ਆਇਆ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਜੁਰਮ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤੌਣ ਮੈਂ ਉਮਰ ਦਾ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਰੱਖ ਛੱਡਾਂਗਾ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਜੁਰਤ ਕਿਵੇਂ ਪਈ ਏ ਕੰਬਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੁਸਤਾਖੀਆਂ ਕਰਨ ਦੀ ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਦੱਸੋ ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੇ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਏ ਮੈਂ ਧੌਣ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦੇਵਾਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਏ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਏ ਉਹਦੀ ਜੁਰਤ ਕਿਵੇਂ ਪਈ ਕੰਬਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੋਲਣ ਦੀ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਕੁਰਾਨ ਸੁਨਨਤ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦੀ ਏ ਮੈਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਨਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾ ਜਿੰਨਾ ਦਮ ਕਰਵਾਣਾ ਸੀ ਉਹ ਦਮ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਜਿੰਨਾ ਸਿਖਾਣਾ ਸੀ ਸਿਖਾ ਦਿੱਤਾ ਐ ਨਾਤ ਤੇ ਲੋਕੋ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਲਾ ਤਰਫਉ ਅਸਵਾਤਕੁਮ ਲੋਕੋ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੋਂ ਉੱਚੀ ਜ਼ਾਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਤੋਂ ਉੱਚੀ ਬਾਤ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸਾਤ ਦਾ ਵੀ ਵਹਦਾ ਉਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਬਾਤ ਅੰਦਰ ਵੀ ਵਹਦਾ ਉਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਨੇ नाम से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कपड़े भी नहीं बदलांगा मैं घर भी नहीं जावांगा जदों तक बदला नहीं ले लवांगा